आज अपने पीसी बिल्ड किया है 63,500 का। और इसमें अपन कंपोनेंट्स के बारे में बात करें तो इसमें अपन ने सीपीयू यूज किया है Ryzen 5 की तरफ से आता है 8400F प्रोसेसर, और इसमें अपन ने बोर्ड यूज किया है B650M गेमिंग वाईफाई DDR5 मदरबोर्ड, और इसमें रैम यूज किया है कॉर्सर की तरफ से 16GB की रैम है, 5200 मेगाहर्ट्ज की स्पीड, और इसमें अपन SSD यूज किया है 500GB क्रूशियल P3, और इसमें कूलर यूज किया अपन ने डीपकूल की तरफ से AG200 RGB कूलर, और इसमें अपन SMPS यूज किया है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से RX 650 80+ ब्रॉन्ज SMPS। और इसमें अपन ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करें तो 4060 Asus Dual OC एडिशन 8GB ग्राफिक कार्ड अपन ने यूज किया है, और इसमें कैबिनेट अपन ने यूज किया है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से RGB कैबिनेट 4 फैन वाला, और इसकी टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग है 63,500। और इसमें आपको अगर COD ऑर्डर करना है, COD अवेलेबल है पैन इंडिया, और आप खाली हमको मैसेज करो व्हाट्सएप पे, आपको रिप्लाई मिल जाएगा ऑन स्पॉट।